हेलो गाइस, वेलकम बैक टू टीजी नॉलेज। गाइस, क्या आप लोग जानते हैं कि दुनिया में एक ऐसा भी गांव है जहां पे कभी बारिश ही नहीं हुई। इस गांव का नाम है अल हुतैब गांव। यह गांव यमन की राजधानी सना के पश्चिम में मनख के नदेशालय के हरज विस्तार में स्थित है। एक रिपोर्ट के मुताबिक यह गांव पृथ्वी से 3200 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। इस वजह से यहाँ पे कभी बारिश ही नहीं हुई। पृथ्वी का वायुमंडल 1960 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, यानी कि ये गांव कितना ऊंचा होगा आप ये अंदाजा लगा ही सकते हैं। और इसी वजह से ये गांव से आप जब देखते हो तो बारिश गांव के नीचे से शुरू होती है। इसी वजह से गांव में कभी बारिश ही नहीं हुई। गाइस, ये अमेजिंग फैक्ट जान के आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताना। चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना। इंस्टाग्राम पर मुझे जरूर फॉलो करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।